रेगुलर नोटिफिकेशंस के लिए सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। आइए जानते हैं खांसी के कुछ रामबाण नुस्खों के बारे में। 1 से 2 ग्राम मुलेठी का चूर्ण और 5 से 10 ग्राम तुलसी के रस में मिलाकर शहद के साथ चाटने से खांसी में राहत मिलती है। 4-5 लौंग को भूनकर तुलसी के पत्तों के साथ लेने से सभी प्रकार की खांसी में लाभ होता है। 2 ग्राम काली मिर्च पाउडर और 1.5 ग्राम मिश्री का चूर्ण मिलाकर दिन में 3-4 बार 1-1 ग्राम की मात्रा में शहद के साथ चाटने से लाभ होता है। हल्दी के टुकड़े को घी में सेंक कर रात को सोते समय मुंह में रखने से खांसी और कफ में फायदा होता है। गन्ने का रस उबाल कर पिलाने से खांसी दूर हो जाती है। शहद के साथ कमलगट्टा चाटने से भी खांसी दूर हो जाती है।